जंगल सूखा पड़ा था। एक भूखा प्यासा बंदर दिन रात भटक रहा था। थक हार कर वो एक पहाड़ी पर जा पहुंचा, जहां एक चिराग मिलता है। बंदर चिराग को लेकर एक गुफा में चला जाता है, जहां चिराग से एक जिन निकलता है। बंदर ने जिन से बोला कि मुझे बहुत प्यास लगी है, मुझे पानी और खाना चाहिए। तुरंत ही आसमान से बारिश और खाना नीचे गिरने लगता है। कुछ ही दिनों में पूरा जंगल हरा भरा हो जाता है। और फिर बंदर रोने लगा, क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।